नमस्कार फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं। आज संडे स्पेशल बुफे लगाया हम लोग। हर संडे हमारे यहाँ पे बुफे लगता है। आज का बुफे थोड़ा स्पेशल है। बहुत सारा आइटम मिलेगा आपको बुफे में। आप लोग देख सकते हैं, बहुत वैरायटीज मेनू है यहाँ पे। दोस्तों कैसा लगा कमेंट करके बोलिए हमको। अच्छा लगा तो एक लाइक एंड शेयर कर दीजिए।